I'm dealing with waves, the third lecture. We are dealing with longitudinal waves. Always remember, longitudinal waves ka velocity ka formula will become under root of b by rho. What is b is termed as bulk modulus. What is it termed as, beta? Bulk modulus. What is rho? Density of the medium. Density of the medium. Acha, bulk longitudinal waves can pass through solid also, liquid also, and gas also. Humne transverse wave ka velocity padha tha under root t by m. Under root t by m, where t is the tension and small m is the mass per unit length. Barabar hai? Acha, longitudinal waves can pass through solid, liquids, and gas. Tino mein pass ho sakte hai. Solid mein b ki jagah hum likhenge y, where y is termed as Young's modulus. To v ka formula kya ho jayega beta? Under root y by rho. Liquid mein hum kya likhenge? B ki jagah, okay, b likhenge, which is bulk modulus. Understand what's happening? And यहां पर b is bulk modulus, so v का formula क्या हो जाएगा बेटा? Under root b by rho. Getting it? Gas में b दो तरीके के होते हैं. One is b isothermal and other is b adiabatic. B isothermal, according to Newton, is the pressure of the gas. And B adiabatic is gamma pressure. What does gamma stand for? Adiabatic constant. So here are two formulas, one according to Newton and another according to Laplace. This was also termed as Laplace's correction. So what have we studied here? V's formula will be under root B by rho. But B is current, what will be? Pressure, that is P by rho. According to which formula? Newton. Newton's formula. But this answer, if I substitute, comes to be wrong. कितना आता है? 280 मीटर पर सेकंड आएगा, विच इज 330 के करीब भी नहीं है. ये हमने सब 11th स्टैंडर्ड में किया है, जस्ट रिवाइजिंग. और एडियाबेटिक में v इज अंडर रूट गामा p बाय रो. दिस वाज कॉल्ड एज व्हाट? लैप्लासिस करेक्शन. क्लियर है? अच्छा, v स्टैंड फॉर वेलोसिटी ऑफ साउंड, p stands for pressure, rho stands for density, gamma stands for adiabatic constant. अच्छा, gamma अलग अलग है. Gamma mono gas, gamma diatomic gas, and gamma poly nonlinear. So your other speed comes to 330. Yeah, this will come to 330 for diatomic gas. Okay, gamma monoatomic gas is 5/3. Gamma diatomic gas is 7/5, that is 1.4 if you take. And gamma poly nonlinear atomic is 4/3, beta. Ye values aapko yaad karna hai, kinetic theory of gases mein aage chapter mein aayega. Diatomic matlab O2, N2, H2. Monoatomic matlab helium, argon, neon. And polyatomic nonlinear is 3 compounds which are there. 3, okay? 3 elements which are there. Understand what's happening? To jo bhi cheez aapko diye hua hai, wo idhar aapko dal dena hai. Getting it? What's happening? So, सबसे पहले हम पढ़ते हैं, velocity will become under root of b by rho. Where b stands for bulk modulus by rho. Clear हो गया? इधर bulk modulus is y, which is Young's modulus. Or rather than writing this as b, we'll write this as elasticity of the medium, modulus, better. तो इधर कौन सा modulus है बेटा? Young's modulus. इधर कौन सा मॉड्यूलस है बेटा? बल्क मॉड्यूलस. एंड इधर कौन सा मॉड्यूलस है? दो मॉड्यूलस है, ई आइसोथर्मल एंड ई एडियाबेटिक. व्हाट इज ई आइसोथर्मल? प्रेशर ऑफ द गैस. व्हाट इज ई एडियाबेटिक?
गैमा पी, और कौन सा इक्वेशन सफल हो गया ये वाला। और मोनो के लिए कहेंगे तो 5/3, डाई के लिए कहेंगे तो 7/5, पॉली नॉन लीनियर एटमिक कहेंगे तो क्या कहेंगे 4/3। गेटिंग इट, सबको समझ आ रहा है ये चीज। सो दिस इज नथिंग बट व्हाट, मॉड्यूलस। ओके, एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं, रुक जाओ एक मिनट। ओके, सो वी आर रिवाइजिंग लॉन्जिट्यूडनल वेव्स। वेलोसिटी ऑफ अ लॉन्जिट्यूडनल वेव इन अ मीडियम इज अंडर रूट ई बाय रो, वेयर ई इज टर्म्ड एज मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिसिटी ऑफ दैट मीडियम, रो इज द डेंसिटी ऑफ द मीडियम। यू नो लॉन्जिट्यूडनल वेव कैन पास थ्रू सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। व्हाट इज मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिसिटी ओवर हियर? यंग्स मॉड्यूलस। तो वी का इक्वेशन क्या होगा? अंडर रूट वाई बाय रो। वाई स्टैंड फॉर व्हाट बेटा? यंग्स मॉड्यूलस। रो स्टैंड फॉर व्हाट? डेंसिटी। लिक्विड में जब पास होगा तो ई की जगह हम क्या लिखेंगे? बी, वे बी इज टर्म्ड एज व्हाट? बल्क मॉड्यूलस। सो वी विल बिकम अंडर रूट बी बाय रो। गैस में दो टाइप के मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिसिटीज होते हैं, दैट इज ई आइसोथर्मल एंड ई एडियाबेटिक। व्हाट इज ई आइसोथर्मल अकॉर्डिंग टू न्यूटन? प्रेशर। व्हाट इज आइसोथर्मल? मींस टेम्परेचर रिमेनिंग कॉन्स्टेंट। सो ई एडियाबेटिक क्या रहेगा भाई? गैमा पी। एडियाबेटिक का मतलब होता है नो हीट इज अलाउड टू एंटर और लीव द सिस्टम। तो वी की जगह क्या हो जाएगा? न्यूटन के कारण हो जाएगा पी बाय रो, एंड लैपलास के कारण हो जाएगा गैमा पी बाय रो। गैमा इज टर्म्ड एज एडियाबेटिक कांस्टेंट। फॉर मोनो इट इज 5/3, डाई इट इज 7/5, पॉली नॉन लीनियर इज 4/3। सबको समझ में आ गया? एवरीवन अंडरस्टैंडिंग? अभी हम आगे बढ़ते हैं। व्हाट इज द कंसेप्ट ऑफ डेंसर मीडियम? कंसेप्ट ऑफ विच मीडियम? डेंसर मीडियम। डेंसर मीडियम वो मीडियम होता है जहां पर स्पीड कम हो जाता है वेव का। डेंसर मीडियम इज दैट मीडियम इन विच वेलोसिटी ऑफ वेव बिकम्स लेस। अच्छा मुझे बताओ, लाइट जब एयर से वाटर में जाएगा तो उसका स्पीड घट जाएगा कि बढ़ जाएगा? घट जाएगा। तो वाटर इज विच मीडियम? वाटर इज विच मीडियम? डेंसर। सही है। साउंड जब एयर से वाटर में जाएगा तो स्पीड बढ़ जाएगा कि कम हो जाएगा? वी नो वेलोसिटी ऑफ साउंड इन गैस इज 330, बट वेलोसिटी ऑफ साउंड इन लिक्विड और वाटर आई कैन से इट इज 1500। कितना? 1500। तो कौन सा डेंसर, कौन सा रेयर? गैस इज डेंसर इन साउंड, एंड हु इज रेयर? वाटर। और लाइट में पूरा उल्टा होगा इसका। ये कंसेप्ट है डेंसर मीडियम का। तो डेंसर मीडियम पहचानना बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लियर हो गया? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में इसका उल्टा होगा। समझ में आ रहा है? लॉन्जिट्यूडनल वेव वाटर के साउंड के केस में ऐसे होगा। अच्छा और एक चीज मैं आपसे कहूं कि वेलोसिटी फ्रीक्वेंसी ओमेगा एंड टी एंड लैम्डा एंड के, व्हाट इज के? प्रोपगेशन कॉन्स्टेंट, दैट इज 2π/λ। उसके साथ क्या क्या होगा मीडियम में अगर जाएगा तो मैं कहूं अगर ये रिफ्लेक्शन कर रहा है एंड रिफ्रैक्शन हो रहा है, वेलोसिटी डिपेंड्स ऑन व्हाट? बात पता है ना आपको? वेव में तीन फिनोमेना होते हैं, राइट? रिफ्लेक्शन, एब्जॉर्प्शन, ट्रांसमिशन। रिफ्लेक्शन मतलब वही मीडियम में टकरा कर वापस आ जाना, रिफ्रैक्शन मतलब दूसरे मीडियम में ट्रांसमिट हो जाना, एब्जॉर्ब मतलब वो खा जाएगा। बट वी आर नॉट इंटरेस्टेड इन एब्जॉर्प्शन, वी आर इंटरेस्टेड ओवर इन रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन। वेलोसिटी डिपेंड्स ऑन व्हाट बेटा? मीडियम। फ्रीक्वेंसी डिपेंड्स ऑन व्हाट बेटा? सोर्स। एंड लैम्डा डिपेंड्स ऑन व्हाट बेटा? बोथ, बिकॉज लैम्डा इज वी बाय एफ ना, v is f lambda, so lambda will become v by f. अच्छा बताओ मुझे, रिफ्लेक्शन में क्या मीडियम चेंज होता है? तो क्या वेलोसिटी चेंज होगा? नो चेंज। वेलोसिटी में कोई चेंज नहीं होगा जब रिफ्लेक्शन होगा। क्या इधर चेंज होगा रिफ्लेक्शन में वेलोसिटी? क्योंकि मीडियम चेंज हो रहा है, सो चेंज। अच्छा पता है ना, डेंसर मीडियम में कम हो जाएगा, रेयर मीडियम में बढ़ जाएगा। फ्रीक्वेंसी का क्या होगा? इट डिपेंड्स ऑन द सोर्स। दोनों जगह क्या होगा बेटा? नो चेंज, बिकॉज सोर्स थोड़ी चेंज हो रहा है। अच्छा इधर क्या होगा? अरे भाई लैम्डा डिपेंड्स ऑन, लैम्डा का फॉर्मूला क्या बेटा? v बाय f,
तो नो चेंज नो चेंज, तो ये भी नो चेंज ना, बट ये नो चेंज है ये चेंज है, तो इसके कारण ये भी चेंज हो जाएगा ना। यू अंडरस्टैंड द टेबल एवरीवन? और एक चीज, डेंसर मीडियम से, डेंसर मीडियम से अगर रिफ्लेक्शन होगा तो कितने डिग्री का फेस डिफरेंस होगा? 180 डिग्री फेस डिफरेंस, बराबर है। डेंसर मीडियम से, ओके, मतलब रेयरर में जा रहा है, डेंसर से रिफ्लेक्ट होके वापस आएगा, तो रिफ्लेक्शन कितने डिग्री का होगा? 180 डिग्री फेस डिफरेंस। बट ओके, रेयरर मीडियम से अगर टकराकर वापस आएगा, मतलब जा रहा कौन से मीडियम में? डेंसर। जब रेयरर मीडियम से टकराकर वापस आएगा, तो जब रिफ्लेक्शन होगा तो कितने फेस डिफरेंस होगा, फेस चेंज कितना होगा बेटा, बोलो? Whenever a wave which is traveling under a denser medium is reflected from the boundary of a rarer medium, bolo, what will happen? Kuch phase change nahi hoga bhai, there is no phase change. There is no phase change. Ye toh padha hai na, crest is reflected as a trough and trough is reflected as a crest. Humne ek example diya tha, humne ek diwar pe ek rassi bandh diya aise, to crest kya ban jayega? Trough, and trough kya ban jayega? Crest. Aur yahan par wohi rahega, to reflection 180 degree phase difference hoga. क्लियर है बात, समझ में आ रही है सबको? हैव यू अंडरस्टूड दिस थिंग? ओके, राइट दिस डाउन फर्स्ट। मूविंग अहेड, वी आर डूइंग इफेक्ट ऑफ प्रेशर, डेंस ह्यूमिडिटी and temperature on velocity of sound and gas. Velocity of sound and gas, बराबर है? V का formula क्या है according to Laplace? बोलो। Gamma P by rho, बराबर है? मैं बोलूँ pressure change करूँगा तो क्या change होगा? Velocity change होगा? नहीं change होगा। First, effect of pressure, ध्यान देना इधर। Can I say at constant temperature? Boyle's law is obey. मतलब PV is a constant. So PV is a constant means P by rho is also a constant ना? Because mass upon volume हो जाएगा ना, volume is mass upon density. So P by rho अगर constant है तो P में बढ़ेगा तो rho भी बढ़ेगा. P घटेगा तो rho भी घटेगा. तो दोनों ये बढ़ रहे हैं या दोनों घट रहे हैं साथ में, तो that means velocity is independent of pressure. क्योंकि साथ में सिंगल चेंज ही हो रहा है, डबल डबल चेंज करके उसको नलिफाई हो रहा है, सो वेलोसिटी विल रिमेन कांस्टेंट एट टेम्परेचर, रिमेनिंग कांस्टेंट। कैन आई से इट इज इंडिपेंडेंट ऑफ व्हाट? ऑफ व्हाट? प्रेशर। समझ आ गई बात? यस और नो? सेकंड पॉइंट, ह्यूमिडिटी। बताइए ह्यूमिडिटी के साथ क्या होगा? ह्यूमिडिटी का मतलब क्या होता है? अमाउंट ऑफ वाटर वेपर इन द एटमॉस्फेयर। वाटर वेपर इज लाइटर और हेवियर? पता ही नहीं है हमको तो। वाटर वेपर का डेंसिटी, अरे क्लाउड क्या है? लाइट है क्या? हवा में तैरता है ना वो, तो लाइट है क्या? नहीं। तो उसका डेंसिटी क्या होता है? कम होगा। अगर डेंसिटी उसका कम होगा तो वेलोसिटी उसका ज्यादा होगा? पता ही नहीं है हमको तो। ह्यूमिडिटी का मतलब होता है अमाउंट ऑफ वाटर वेपर। वाटर वेपर का डेंसिटी कम होता है, डेंसिटी कम होने से वेलोसिटी ऑफ साउंड विल इंक्रीज। थर्ड, इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर, ये इंपॉर्टेंट है, इधर ध्यान देना। टेम्परेचर, कैन आई राइट दिस फॉर्मूला एज वी इज अंडर रूट गैमा पी बाय रो? गैमा P, rho, density को लिख सकते हैं mass upon volume. What is PV? Perfect. V is equal to under root of gamma nRT by m. ये n नीचे ले सकता हूँ मैं? बोलो. M by n, mass of the gas by number of moles is molecular mass.
Can I write this as V will become under root of gamma RT by mu? I have denoted this as mu. Mu is called as beta what? Molecular mass chalega na? तो अगर कोई फॉर्मूला आए टी के टर्म्स में तो हमको ये फॉर्मूला इस्तेमाल करना है, क्योंकि ये फॉर्मूला में तो टी था ही नहीं, तो हमको पता ही नहीं चलेगा ना भाई। और एक फॉर्मूला बनता है यहां से, कैन आई डिवाइड दिस होल इक्वेशन बाय एवोगाड्रोस नंबर? चलेगा ना भाई, बोलो। R is universal gas constant. A is Avogadro's number. Constant upon constant is another constant. What is mu by A? Molecular mass by Avogadro's number is mass of each molecule. पता ही नहीं है हमको। सही है क्या नहीं? तो ये क्या बन जाएगा भाई? V will become gamma. R by A is called as K. वो लेटर ऑन दूसरे चैप्टर्स में आएगा। के को कहते हैं बोल्ट्जमैन्स कांस्टेंट, नाम सुना है बोल्ट्जमैन्स कांस्टेंट टी, और इसको कुछ दूसरा नाम देते हैं छोटो एम। भाई छोटो एम इज कॉल्ड एज मास ऑफ ईच मॉलिक्यूल। तो हमको क्या पता है कि वेलोसिटी और टेम्परेचर का क्या रिलेशन है भाई? वी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू रूट टी। सो कैन आई से वी वन अपॉन वी टू बेटा इज व्हाट? अंडर रूट ऑफ व्हाट? टी वन अपॉन टी टू। और फिजिक्स में एक चीज याद रखना, जहां पर टी आएगा इसका मतलब इट इज एक्सप्रेस्ड इन केल्विन। गेटिंग इट? व्हाट्स हैपनिंग? पूरा चीज समझ गया? ये हमारा 11th स्टैंडर्ड था। चलो भाई, डूइंग रिफ्लेक्शन एंड ट्रांसमिशन ऑफ वेव्स। एक वेव ऐसे चल के आया, ये एक मीडियम है, दूसरा मीडियम है बेटा। कैन आई से दिस इज द इंसिडेंट वेव? इसका एम्पलीट्यूड लेंगे ए इंसिडेंट। जब ये जॉइंट पर आकर टकराएगा तो ये पीछे पलट जाएगा ना, ऐसे रिफ्लेक्ट हो जाएगा। इसको कहेंगे ए रिफ्लेक्टेड, एम्पलीट्यूड रिफ्लेक्टेड, एंड ये कहेगा ए ट्रांसमिटेड। समझ में आ रही है बात? वेलोसिटी इन दिस मीडियम इज वी वन एंड वेलोसिटी इन दिस मीडियम ऑफ द वेव इज व्हाट? वी टू। अभी हमने एक रिलेशन बनाया दोनों के बीच में, कैन आई से ए रिफ्लेक्टेड इज वी टू माइनस वी वन अपॉन वी वन प्लस वी टू इन टू ए इंसिडेंट, एंड ए ट्रांसमिटेड इज टू वी टू अपॉन वी वन प्लस वी टू इन टू ए इंसिडेंट। ये डेरिवेशन हम नहीं करेंगे। ये कहां से आया? लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम याद है, इलास्टिक कोलिजन। एम टू माइनस एम वन अपॉन एम वन प्लस एम टू इन टू यू वन बार, और दूसरा वाला क्या था? टू एम टू अपॉन एम वन प्लस एम टू इन टू ओके यू वन बार, याद है क्या? नहीं। ओके सो वहां से ही डिराइव होता है, यू डोंट कंपेयर डायरेक्टली, वहां से ही डिराइव होता है। आपको यहां पर ये चीज याद नहीं रखनी है, इसके एप्लीकेशंस आपको देखने हैं। सब लोग इधर ध्यान देना सब लोग। सबसे पहला पॉइंट, सपोज वी वन इज इक्वल टू वी टू। वी वन इज इक्वल टू वी टू मतलब क्या? दोनों का वेलोसिटी सेम है, दोनों का वेलोसिटी सेम है तो दोनों का मीडियम सेम है। अरे भाई कम वेलोसिटी वाला डेंसर होता है ना, अभी दोनों सेम है मतलब कोई मीडियम सेम है मीडियम। तो अगर V1 V2 सेम हो गया तो ये जीरो हो जाएगा, और ट्रांसमिटेड क्या रहेगा? A इंसिडेंट। अरे भाई करके देखो ना यार, 2V by V मतलब जो वेव ट्रांसमिट हो रहा है वही इंसिडेंट है, और कोई वेव रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा है। मतलब यहां पर क्या कह रहे हैं हम? मीडियम इज द सेम। सबको समझ आ रही है बात? सेकेंड, अगर मैं कहूं v1 is बेटा इधर ध्यान दो, v1 is greater than v2, बताओ कौन सा rarer कौन सा denser है? कौन बड़ा? वन बड़ा, तो वन rarer, और दूसरा वाला कौन सा? denser। सही है, वन rarer दूसरा denser, वन rarer दूसरा वाला denser। अभी अगर हम वैल्यू पुट करेंगे, देखो बेटा तो वन बड़ा है तो ये आंसर नेगेटिव आएगा। नेगेटिव मतलब क्या? देयर इज अ फेस डिफरेंस ऑफ व्हाट? 180 डिग्री, मतलब क्रैश बन गया ट्रफ, और ट्रफ बन गया क्रैश, मतलब उल्टा हो चुका एम्पलीट्यूड, उल्टा हो चुका, माइनस हो चुका, देयर इज अ फेस डिफरेंस ऑफ 180 डिग्री। अच्छा ए ट्रांसमिटेड के बारे में आप क्या कहेंगे? पॉजिटिव रहेगा ना भाई,
भाई देखो ये तो ये बड़ा है तो उसे कोई नेगेटिव साइन तो आएगा नहीं इधर, दैट मीन देयर इज अ फेज चेंज ऑफ हाउ मेनी डिग्री, जीरो. तो ट्रांसमिशन के टाइम पे कोई फेज डिफरेंस नहीं होगा, बराबर है. थर्ड पॉइंट, कैन आई से वी वन इज लेस देन वी टू, बोलो कौन रेयर कौन डेंसर. वन इज डेंसर, सही है, डेंसर से आ रहा है रेयर में. अच्छा बताइए क्या होगा अगर वी वन छोटो है तो ये पॉजिटिव है और 80 क्या है पॉजिटिव, बट 80 इज बिगर देन AI. भाई V2 बड़ा है ना, मतलब जब वो डेंसर से रेयरर मीडियम में गया तो वो एम्पलीट्यूड बड़ा हो चुका. पता ही नहीं है, जस्ट वैल्यू देखो यार. गेटिंग इट व्हाट्स हैपनिंग एवरीवन? ओके, वी आर डूइंग एन एग्जांपल ऑन दिस. दो वायर्स है जिधर ट्रांसवर्स वेव चल रहा है, इसका लीनियर डेंसिटी m है और उसका लीनियर डेंसिटी 9m है. हम कुछ टर्म्स अभी फाइंड करेंगे जिसके जिसके कारण आपको सब कुछ समझ आ जाएगा जो भी अब तक हमने किया था. ठीक है, कुछ पॉइंट्स फाइंड करते हैं. कैन एनीवन टेल मी, अच्छा इसका इक्वेशन जो दिया गया है वो y इंसिडेंट इज a sin ओमेगा t माइनस kx. ये इक्वेशन y = a sin ओमेगा t माइनस kx, माइनस मतलब उधर जा रहा है ना, पता है ना भाई. फर्स्ट दे आस्किंग व्हाट इज द रेशियो ऑफ द वेलोसिटी इज व्हेन टेंशन इज कांस्टेंट. क्या पूछा है क्वेश्चन में, टेंशन इज कांस्टेंट, व्हाट इज द रेशियो ऑफ द वेलोसिटीज. v इज अंडर रूट t बाय m, v इज अंडर रूट, तो v1 अपॉन v2 विल बिकम अंडर रूट t1 अपॉन t, तो है नहीं, v इज अंडर रूट t बाय m, तो m2 बाय m1, व्हाट इज m2 9m, व्हाट इज m1 m, तो क्या हो गया भाई 9m बाय m 3. तो कैन आई से v1 इज 3v2, मतलब मैं क्या यहां पर लिख सकता हूं, अगर v1 3v है तो v2 क्या है भाई, v है. मतलब यहां से जो वेव जा रहा है उसका वेलोसिटी कितना है बच्चा, v, तो यहां से कितना हो जाएगा भाई 3v. यस और नो? यस. सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट आपसे कहता है ए, दोनों का एम्पलीट्यूड निकालो. एम्पलीट्यूड इंसिडेंट कितना है बेटा, एम्पलीट्यूड इंसिडेंट इज ए ना, एम्पलीट्यूड रिफ्लेक्टेड का फॉर्मूला क्या था याद है, v2 माइनस v1 अपॉन v1 प्लस v2 इनटू a इंसिडेंट, दैट इज ए ना. व्हाट इज v2 माइनस v1, v माइनस 3v माइनस 2, v प्लस 3v 4v, तो माइनस 2 बाय 4v माइनस हाफ, सो आंसर विल कम माइनस a बाय 2. मतलब आने वाला वेव तो ए था मगर टकरा के जो वापस जा रहा है वो उल्टा हो गया और आधा हो गया. अरे देखो बाबा. अच्छा ए ट्रांसमिटेड का फॉर्मूला क्या रहेगा भाई, 2v2 अपॉन अपॉन ए 2v2, v2 कितना है, 2v by 4v a by 2. मतलब जब वो ट्रांसमिट हो गया इस मीडियम में घुस गया तो आधा हो गया, फेज डिफरेंस जीरो है. ये माइनस साइन क्या इंडिकेट कर रहा है, 180 डिग्री फेस डिफरेंस, बराबर है यार. इधर कितना है, प्लस साइन क्या इंडिकेट कर रहा है, 0 डिग्री. देखो एक एक चीज आपके क्लियर हो रही है, कुछ समझ में आ रहा है? हाँ, ओके. थर्ड, मैं कहूं इन तीनों का इक्वेशन लिखो, व्हाट इज वाई इंसिडेंट का इक्वेशन बेटा, ए साइन ओमेगा टी माइनस के एक्स, बोलो वाई रिफ्लेक्टेड का इक्वेशन क्या होगा, ए क्या बन चुका, माइनस ए बाई टू साइन ओमेगा टी, वेरी गुड, प्लस के एक्स आएगा जाएगा. कैन आई राइट दिस ऑल्सो एज माइनस ए बाई टू, कैन आई राइट दिस एज दिस वे, जिनको मैथ्स आता है उनको बताएंगे यस यस. अरे भाई इसको ऐसे 180 डिग्री फेस डिफरेंस के साथ. अच्छा व्हाट इज वाई ट्रांसमिटेड, जल्दी बता दो. अरे ये क्या हो गया, साइन ओमेगा टी माइनस नाइन के डैश एक्स, क्योंकि मीडियम चेंज हो गया, टेबल में के डैश हो जाएगा. अच्छा के डैश भी फाइंड करना पड़ेगा, व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर के डैश बेटा, के इज व्हाट, टू पाई बाय लैम्बडा, सो के डैश विल बिकम टू पाई बाय लैम्बडा डैश. कोई बता सकता है लैम्बडा कितना गुना हो गया, वेलोसिटी कितना गुना हो गया इधर जाके, इधर तीन गुना,
तो लैम्डा विल बिकम, लैम्डा विल बिकम, लैम्डा इज, यू गेटिंग इट व्हाट्स हैपनिंग? वेलोसिटी यहां पर कितना हो गया भाई, वेलोसिटी यहां पर वी था, यहां पर वेलोसिटी हो गया तीन गुना, तो लैम्डा कितना टाइम हो जाएगा? लैम्डा विल बिकम थ्राइस, सो के विल बिकम, वेलोसिटी इज बिकमिंग, सॉरी अरे यहां पर मैंने रॉन्ग लिखा है, सॉरी दिस इज 3v एंड दिस इज v ना, वे ओके, दिस इज 3v एंड दिस इज v, ओके, सो कैन आई से वेलोसिटी इज बिकमिंग 1/3, तो लैम्डा इज बिकमिंग आल्सो 1/3, तो ये ऐसे लिखा जाएगा बेटा, दैट मींस इट इज बिकमिंग 3k ना, 2 पाई बाय लैम्डा इज ओरिजिनल k, सो इट इज गोना बिकम 3k, वही उसके लिखने के कारण हो रहा था, ओके okay, तो वाई टी क्या हो जाएगा बेटा, ए टू साइन ओमेगा टी माइनस 3kx, समझ में आ रहा है ये बात, एवरीवन इज अंडरस्टैंडिंग व्हाट्स हैपनिंग, यस और नो, क्लियर है? डी पॉइंट पावर निकालना है, पावर, अच्छा कोई बता सकता है, पेज पलटा के देखो, पावर लिखाया था मैंने लास्ट टाइम आपको, पावर एनर्जी डेंसिटी पावर एंड एवरीथिंग एंड मेड यू राइट लास्ट टाइम, पावर का फॉर्मूला क्या है, हाफ, यस, रो ओमेगा स्क्वायर ए स्क्वायर एस वी, इधर ध्यान दो बेटा, इधर ध्यान दो बेटा, किया लास्ट टाइम, तुमको तीन फॉर्मूलाज में बाद में दे दूंगा, इधर तीन ही फॉर्मूलाज है, ध्यान दो इधर बेटा प्लीज, एनर्जी डेंसिटी एनर्जी एंड पावर, इधर ध्यान दो, पावर का फॉर्मूला ये था, इधर ध्यान दो, पावर का फॉर्मूला क्या है, खाली फॉर्मूला है, कुछ नहीं किया था मैंने, हाफ रो ओमेगा स्क्वायर ए स्क्वायर एस वी, कैन एनी वन टेल मी, ओके कैन एनी वन टेल मी वॉट इज छोटो एम फॉर्मूला, छोटो एम बोलो, एम बाई एल, याद है हमने लिखाया था इसको रो ए, भूल गया स्टेशनरी में क्या लिखाया था इसको, रो ए, व्हाट डज ए स्टैंड फॉर, एरिया, बट इस फॉर्मूला में व्हाट डज एरिया स्टैंडिंग फॉर, एस, सो कैन आई राइट दिस एज रो एस, तो कैन आई से रो एस की जगह मैं लिख सकता हूँ छोटो एम, चलेगा, रो एस की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ छोटो एम, तो पावर का फॉर्मूला क्या हो जाएगा बेटा बोलो, हाफ एम, हाफ एम ओमेगा स्क्वायर ए स्क्वायर वी, सही है, अच्छा पावर इंसिडेंट बताइए, हाफ एम कितना है पहले वाले का, एम ही है, ओमेगा डिपेंड्स ऑन सोर्स चेंज नहीं होगा, ए इंसिडेंट कितना है बेटा ए स्क्वायर, एंड वी कितना है स्टार्टिंग वाले का 3v, बोलो कोई बता सकता है पावर रिफ्लेक्टेड क्या होगा, हाफ एम तो वही एम रिफ्लेक्टेड बेटा अंदर ही आ रहा है ना, रिफ्लेक्टेड, रिफ्लेक्टेड वही मीडियम में आएगा, ओमेगा स्क्वायर, अच्छा ये कितना हो गया, ए कितना हो गया, ए बाय टू का स्क्वायर, ए स्क्वायर बाय फोर इनटू वी क्या रहेगा भाई 3v, पता है कि नहीं, अच्छा कोई बता सकता है पावर ट्रांसमिटेड क्या रहेगा भाई, हाफ एम बिकम्स 9m ओमेगा स्क्वायर, अच्छा ए इज गोना बिकम ए बाय टू, अच्छा वी क्या हो गया, वी अभी मैं कहूँ ये दोनों को अगर मैं जोड़ूंगा तो ये मिलेगा, because law of conservation of energy के कारण incident should become this, अच्छा देखो भाई ये half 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 तो उड़ा दो, ये निकल गया तो क्या बन जाएगा भाई, ये क्या हो गया, देखो ये है 9 by 4 और ये है 3 by 4, what is 9 by 4 plus 3 by 4, 12 by 4, what is 12 by 4, 3, ये देखो 3, अरे पता ही नहीं है add करने, हाँ 3 by 4 plus 9 by 4 is what, 12 by 4, that is 3, so can I say this plus this is equal to this, that means law of conservation of energy is obeyed, समझ आया, चलो डीलिंग विद सुपरपोजिशन ऑफ वेव्स, सुपरपोजिशन ऑफ वेव्स में तीन कैटेगरी है जो हम पढ़ेंगे, सबसे पहले इंटरफेरेंस ऑफ वेव्स, ओके, सेकंड बीट्स, थर्ड स्टेशनरी वेव्स, ये तीनों चैप्टर हमने पढ़ा है, ये आज हम लोग इंटरफेरेंस के बारे में पढ़ेंगे, नेक्स्ट दो लेक्चर हम लोग बीट्स और स्टेशनरी वेव्स करेंगे और डॉपलर इफेक्ट उसके बाद फिर खत्म हो जाएगा। इंटरफेरेंस ऑफ वेव्स में वी हैव डन ओके कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस एंड डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस,
पता है कि नहीं? Everyone is understanding what's happening. So interference of waves, हम लोग अभी पढ़ रहे हैं. Suppose दो equations आपको दिए गए हैं. Y1 is A1 sin omega t और Y2 is A2 sin omega t plus phi. Can anyone tell me what is the phase difference between them? Phi? Resultant amplitude क्या रहेगा बेटा? Resultant amplitude इसका रहेगा A1 square plus A2 square plus 2 A1 A2 cos phi. बोलो, ये composition of SHM में हम लोग कर चुके हैं. Because the wave is performing, the particle is performing SHM ना, पता है कि नहीं? तो A1 square plus A2 square plus 2 A1 A2 cos phi is A square ना. और यहाँ पर अगर इसको ले, ये root आ जाएगा. You know one more thing, that intensity is proportional to amplitude square. तो यहाँ पर क्या लिखा जाएगा? I resultant A square is I. ये क्या हो जाएगा? I1 plus I2 plus 2 रूट I1 I2 cos phi. बोलो, दोनों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट इक्वेशंस है. सपोज A1 is equal to A2 is equal to A होता तो क्या होता? तो ये क्या हो जाता? A square plus 2 A square cos phi. क्या कॉमन निकलता बेटा? A square plus A square होगा 2 A square, 2 A square इधर भी 2 A square, तो कहना ही थे 2 A square बाहर, 1 plus cos phi, what is 1 plus cos phi? 2 cos square, 5 by 2. पूरा मिलके हो जाएगा 4 a square cos square 5 by 2. उसका रूट निकालेंगे अगर हम लोग, तो ar will become 2a cos 5 by 2. घर पे जाके सॉल्व करना, ठीक है? नहीं आया तो याद कर लो. इसको सॉल्व करेंगे ना, सबका वैल्यू a डाल के, तो ये आएगा मैथमेटिकली. अच्छा, इसका स्क्वायर करेंगे तो क्या मिलेगा बेटा? इंटेंसिटी. तो इंटेंसिटी रिजल्टेंट क्या हो जाएगा? 4 a square, a square को मिलेगा 4 a square cos square 5 by 2, बोलो, which can also be written as 4i, a square is i ना, एक का i, cos square 5 by 2, चलेगा कि नहीं? समझ में आ रही है बात आपको? क्लियर? इसमें हमने दो टाइप के इंटरफेरेंस पढ़े हैं, याद है? कंस्ट्रक्टिव, बोलो, एंड डिस्ट्रक्टिव. कंस्ट्रक्टिव क्या था भाई? याद है, क्रेस्ट वाज कोइंसाइडिंग विद क्रेस्ट एंड ट्रफ वाज कोइंसाइडिंग विद ट्रफ. एंड डिस्ट्रक्टिव क्या था? क्रेस्ट वाज कोइंसाइडिंग विद ट्रफ एंड ट्रफ वाज कोइंसाइडिंग विद क्रेस्ट. भूल गए? यहां पर पाथ डिफरेंस कितना था? फेस डिफरेंस कितना था बच्चा? इवन पाए. यहां पर फेस डिफरेंस कितना रहेगा भाई? ऑड पाए. मैंने आपको लिखाया था. यहां पर पाथ डिफरेंस क्या रहेगा? इवन लैम्डा बाय 2. अरे भाई, एक लैम्डा कोरेस्पॉन्ड्स टू 2 पाए ना, तो पाए कोरेस्पॉन्ड्स टू हमारा लैम्डा बाय 2. मैं पता ही नहीं है. एक लैम्डा कोरेस्पॉन्ड्स टू 2 पाए, तो पाए कोरेस्पॉन्ड्स टू लैम्डा बाय 2. तो वैसे ये क्या हो जाएगा भाई? इसका पाथ डिफरेंस क्या हो जाएगा? ऑड लैम्डा बाय 2. समझ में आ रही है ना बात? यस और नो? नाउ इफ आई टेक दिस इक्वेशन, पुट इट हियर, इवन पाई, अगर मैं इवन पाई डालू तो कॉस ऑफ इवन पाई क्या होता है बेटा? एक. तो ये क्या इक्वेशन बन जाएगा? ए वन प्लस ए टू द होल स्क्वायर ना. तो यहां का अगर मैं कहूं कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में रिजल्टेंट इक्वेशन क्या हो जाएगा? ए मैक्सिमम क्या हो जाएगा? कंस्ट्रक्टिव में मैक्सिमम बनता है ना, ऐसे क्या रहेगा बेटा? ए वन प्लस ए टू. इसमें डाल दो ना इक्वेशन, पता चलेगा ना आपको. तो ए मैक्सिमम क्या रहेगा? ए वन प्लस ए टू. Because it will be A1 plus A2 the whole square. Square square cancel, तो A maximum क्या आएगा? A1 plus A2. अच्छा, I maximum क्या रहेगा? इसका square? The whole square. अच्छा, odd pi डालेंगे तो ये क्या हो जाएगा? Minus 1. It will become A1 minus A2 the whole square. Square and square cancel, तो A minimum क्या हो जाएगा? क्योंकि minimum होगा इधर. A minimum क्या होगा? बताओ. A1. तो I minimum क्या हो जाएगा? जल्दी बता दो. A1 minus A2 the whole square. Or agar A1 is equal to A2 is a A ho gaya. A1 is equal to A2 is A ho gaya. Toh ye answers kya ho jayega? Bolo bolo. A maximum kya ho jayega bhai? 2A. 2A. And I maximum kya ho jayega? 2A. Aray, wohi toh likha tha yahan par. Matlab 2A is A maximum? याद है, कॉस्ट टर्म को छोड़ के जो भी बचता है दैट इज द मैक्सिमम एम्पलीट्यूड.
कॉस टर्म को छोड़ के जो भी बचता है दैट इज द मैक्सिमम इंटेंसिटी. अच्छा मिनिमम एम्पलीट्यूड कितना हो जाएगा? जीरो. मैं कुछ भी नहीं है बाबा इसका. एंड मिनिमम इंटेंसिटी कितना हो जाएगा भाई? जीरो. आपको सब चीज मैंने रेडीमेड करके दी है यहाँ पर. जो भी चीज पूछा है आपको सीधा सिलेक्ट करना है, बट आपको आना चाहिए इसमें. कम ऑन जल्दी. दोस्त टू वेव्स आ रहे हैं, ए साइन ओमेगा टी एंड ए साइन ओमेगा टी प्लस फाइव. मैं कहूँ इनका रिजल्टेंट इंटेंसिटी, इनका रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड, इनका फेस डिफरेंस और इनका पाथ डिफरेंस कितना है आपको फाइंड करना. मैं चार पांच एग्जांपल्स आपको दूंगा और आपको शॉर्टकट बना के दूंगा ताकि आपको डायरेक्टली आंसर मिल जाए. बड़े बड़े क्वेश्चंस आप इससे डायरेक्टली सॉल्व कर सकते हो. आई रिजल्टेंट सपोज है फोर आई, फोर आई नॉट, आई नॉट मतलब एक का, ए नॉट मतलब एक का एम्पलीट्यूड, आई नॉट मतलब एक का इंटेंसिटी, थ्री आई नॉट, टू आई नॉट, आई नॉट जीरो. अच्छा इसका रूट निकालेंगे तो ये मिलेगा, तो इसका रूट क्या रहेगा? टू ए नॉट. इंटेंसिटी का रूट होता है ये, इसका क्या रहेगा? इसका, इसका जीरो बराबर टू ए नॉट. टू ए नॉट अभी किया था, इधर लिखा था मैंने, क्या लिखा था? फेस डिफरेंस वॉज इवन पाई. अगर इवन पाई ऐड करेगा दोनों का ए ए सेम होगा तो आंसर क्या आएगा? ए वन प्लस ए टू दैट इज टू ए नॉट. तो कैन आई राइट दिस एज जीरो? चलेगा जीरो? Because cos 0 is 1, तो पूरा इक्वेशन बन जाएगा a1 plus a2 the whole square. और अगर दोनों का सेम है तो हो जाएगा 2a0. एक शॉर्टकट सिखाओ. रूट थ्री याद है, वेक्टर्स में रूट थ्री कब आता था? कितने डिग्री पर आता था? 60 डिग्री. रूट टू 90, a0 120 और ये कितना आएगा? 180 पे जीरो हो जाएगा ना, बिकॉज दे विल क्रैश विल कोइंसाइड विद ट्रफ. नहीं समझा? समझा? Who said no? ये क्लियर है ना? ये तो वेक्टर फॉर्म था. अच्छा डेल्टा एक्स, डेल्टा एक्स इज ऑलवेज इन टर्म्स ऑफ लैम्डा बेटा. ऑलवेज रिमेंबर वन लैम्डा कोरस्पॉन्ड्स टू हाउ मेनी डिग्री? 360. ये कितना डिग्री है? अगर फेस डिफरेंस जीरो है तो पाथ डिफरेंस भी कितना रहेगा? जीरो. अच्छा 60 डिग्री विल कोरस्पॉन्ड टू हाउ मच पाथ डिफरेंस? दिस इज कोरस्पॉन्डिंग टू 60. ये कितना गुना है इसका? 6. Can I say it'll be lambda by 6? Perfect. Lambda by 2. देखो lambda by 2 याद है पांच डिफरेंस था. Odd lambda by 2. Destructive. तो अगर मैं आपसे सिर्फ कहूँ कि अगर आंसर दिया है आपको इंटेंसिटी रेशियो आपको दिया है 3a0. आपको इंटेंसिटी कितना दिया है दोनों का? रिजल्टेंट इंटेंसिटी कितना दिया है? 3i0. मैं बोलूँ पाथ डिफरेंस कितना है? कितना? सीधा लैम्डा बाय 6 उठा लेने का. ओके इसका सॉल्व करने का मेथड क्या है? मैं आपको दो मिनट के लिए बताता हूँ. इसका सॉल्व करने का मेथड ये है, आई इज आई नॉट कॉस स्क्वायर 5 बाय 2. बेटा इधर ध्यान दो, ये हमने डिराइव किया अभी थोड़ी देर पहले. मैं आपको रेड सपोज ये 3i0 लेते हैं, 3i0 लेंगे तो 3i0 यहाँ पे लिखेंगे ना हम लोग. आई नॉट कॉस स्क्वायर 5 बाय 2, समझा? ये गया, ये गया. ओके ये क्या हो जाएगा बेटा? 1 बाई रूट 3. कितना हो जाएगा 1 बाई रूट 3? ओके कितना होता है ये cos 5 बाई 2 ना, cos square 5 बाई 2 हो गया ना, 3i नॉट. यस ओके 3 आएगा ना, रूट 3, सॉरी रूट 3 आएगा. Equation which is given I resultant as 4i naught cos square 5 by 2. हमने पुराने में i naught लिखा था इसलिए wrong आया. 4i naught. I resultant कितना दिया? Suppose कुछ भी उठाओ. 3i naught. देखो अभी डायरेक्ट आंसर आएगा, मैथमेटिक्स थोड़ा लगाएंगे तो ये कैंसिल हो गया. 3 by 4 का रूट निकालेंगे तो क्या आएगा बेटा? 3 root 3 by 2 cos 5 by 2. Cos of how much is root 3 by 2? 30. 30 is 5 by 2. So 5 कितना रहेगा बेटा? 60. अच्छा ये तो सिर्फ 5 मिला, मुझे तो ये चाहिए. हाँ अभी फॉर्मूला क्या लगाना है? फेस डिफरेंसेस 2 पाई बाय लैम्डा इनटू पाथ डिफरेंस. ये भूल गए तो फेस डिफरेंस क्या रहेगा बेटा? हाउ मेनी डिग्री? बोलो 60. 60 मतलब 60 ले लो, 2 पाई को ले लो 360.
लैम्डा डेल्टा एक्स, तो भाई ये तो डेल्टा एक्स क्या हो जाएगा, लैम्डा बाय 6। ये देखो इतना बड़ा इक्वेशन उससे सॉल्व होता है सीधा कुछ भी आप लोग आंसर आ जाएगा। गेटिंग इट? Thank you.